सुखद बना संसार। चटक धूप मन भाविनी सुखद बना संसार। और दुल्हन सी सज आ गई मृदुल बसंत बहार। क्या बात, और सरसिज खिलती खेत में, सरसिज माने सरस, सरसिज खिलती खेत में तर पर कोमल पात। और धरा हुई मन भावनी चहुदिस है कुशलात, चहुदिस है कुशलात। बागों में है गूंजती कोयल की आवाज, बागों में है गूंजती कोयल की आवाज। और खिलती देख पलाश को पीत हुई में आज, पीत हुई में आज। बहुत बढ़िया। टेसू फूले शिखर पर, टेसू फूले शिखर पर पुलकित हुए पहाड़। और प्रकृति ने निज सदन के खोले सभी के बाड़, खोले सभी के बाड़। बौराया मन डोलता, बौराया मन डोलता मंजुल लिए सुगंध। और बागों में है हो रहे मधुर मिलन अनुबंध, मधुर मिलन अनुबंध। क्या प्रयोग है। पीली चादर ओढ़कर, पीली चादर ओढ़कर सरसों हुई मदमस्त। और खिलती फसल देखकर किसान लगाए गश्त, किसान लगाए गश्त। और जैसे ही गर्मी पड़ती है तो गोरे गोरे चांद पर, गोरे गोरे चांद पर सूरज मले गुलाल। और फागुन संग बसंत का मिलने लगा दुलार, मिलने लगा। कचनारी लगने लगी, कचनारी लगने लगी है यौवन की देह, कचनारी लगने लगी है यौवन की देह। देख अनोखा रूप रंग यह तन हुआ विदेह, यह तन हुआ विदेह। बहुत अच्छे। और जो पेड़ होते हैं गर्मी और सर्दी के ऋतु को सह जाते हैं, लेकिन जैसे ही बसंत की ऋतु आती है उसके पात गिरना प्रारंभ। तो शीत ताप तरु सह गया, शीत ताप तरु सह गया, सह न पाया बसंत। और फिर नूतन की चाह में किया निजों का अंत, किया निजों का। और होली उत्सव प्रेम का, होली उत्सव प्रेम का छाड़ कपट जंजाल। प्रिय जनों के ललाट पर हंस कर मले गुलाल, हंस कर मले गुलाल। और आनन हो रंगीन सब, आनन हो रंगीन सब, अधर सजे मुस्कान। और जीवन सब का जगत में बने सुखों की खान, बने सुखों की खान। होली के शुभ पर्व पर, होली के शुभ पर्व पर सबके हित की आस। ही कलिका खिलती रहे प्रसरत प्रेम सुवास, प्रसरत प्रेम सुवास। अब एक छोटी सी कविता, मेरी उम्र के जितने भी हम उम्र बैठे हैं सब हम उम्र, और उनको मैं उनके बचपन की ओर ले चलने का प्रयत्न। मैं अध्यापक हूँ और मैंने देखा है कि वर्तमान के समय में हमारी जो नौनिहाल हैं उन्हें बहुत कुछ सुख सुविधाएं, लेकिन उस आनंद से अभी वंचित हैं जो हमने प्राप्त किया। सही बात है ये। तो उसी को मैंने यहाँ प्रस्तुत करने का प्रयत्न किया है। बड़ा खुशनुमा था वो अपना जमाना, बड़ा खुशनुमा था वो अपना जमाना। बहुत याद आता है वो बचपन सुहाना, वो बचपन सुहाना। वो कागज की नौका, वो कागज की नौका, वो बचपन का झोंका। जब बरसात होती थी, बड़े बड़े आंगन होते थे और उस पर कागज की एक नाव बनाते थे, उस नाव में एक चींटा रख देते थे और वो जब नाव चलती थी तो ऐसा लगता था कि जैसे हम वायुयान को उड़ा रहे हैं। वो कागज की नौका
वो कागज की नौका, वो बचपन का झोंका, वो कपड़े की गुड़िया, वो चूरन की पुड़िया। वो कागज की नौका, वो बचपन का झोंका, वो कपड़े की गुड़िया, वो चूरन की पुड़िया, चने के साग पर। जब चने के जो पौधे बड़े होते हैं तो उसके ऊपर नई नई कोपलें आती हैं और वो कोपलें खट्टी होती हैं। और मैंने अपने बचपन में देखा कि उस समय खेतों में जाते थे और साथ में नमक और नमक मिर्च ले जाते थे, उससे खाते थे। और वास्तव में मुझे ऐसा लगता है कि जो पिज्जा बर्गर इत्यादि जो है हैं उनसे ज्यादा स्वादिष्ट लगता है। जी हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। बड़ा आनंद आता वो है। कागज की नौका, वो बचपन का झोंका, वो कपड़े की गुड़िया, वो चूरन की पुड़िया, चने के साग पे नून का लगाना, बहुत याद आता है बचपन सुहाना, बहुत याद आता है बचपन सुहाना। क्या बात है। वो गिल्ली और डंडा, वो गिल्ली और डंडा, वो मस्ती का फंडा, वो गिल्ली और डंडा, वो मस्ती का फंडा, वो किलकिल व कांटे, किलकिल कांटे खेले जाते थे, कोला लेते थे और घरों में निकालते थे। गिनती सीखने का एक बहुत बढ़िया गिनती तरीका था। सीखने का बहुत बच्चों को बढ़िया। सिखाने का और सीखने का आनंद था साहब उसमें। एक एक गिनती गिनते थे। वो गिल्ली और डंडा, वो मस्ती का फंडा, वो किलकिल और कांटे, वो मैया के चांटे, अम्मा के आगे झूठे आंसू बहाना, बहुत याद आता है वो बचपन सुहाना, वो बचपन सुहाना, वो बचपन सुहाना। वो संतरे की गोली, संतरे की गोली चला करती थी, 1 पैसा की एक आती, 1-2 पैसे हमने अभी भी देखे। मिल जाती है, बस अभी घर पे नहीं खाते। नहीं मिल जाती है अभी। वो संतरे की गोली, वो धूल भरी होली। अभी तो होली हमारी बहुत संक्षिप्त हो गई, 3 घंटे में, पहले महीनों लेकिन 3 दिन 4 दिन तक चलती थी। पहले धूल की होली, फिर रंग वाली होली, फिर महिलाओं की होली, पंचमी तक चलती थी। ऐसे 5 दिन की होली का त्योहार था। वो संतरे की गोली, वो धूल वाली होली, वो खोए की गुजिया, वो बेसन की भुजिया, वो धूल भरी वो संतरे की गोली, वो धूल भरी होली, वो खोए की गुजिया, वो बेसन की भुजिया, भाभी के गालों पर गुलाल का लगाना, बहुत याद आता है क्या बात है। वो बचपन सुहाना, वो बचपन सुहाना। बहुत अच्छा। वो सावन के झूले, जब पावस ऋतु प्रारंभ होती थी तो पेड़ों पर झूले डल जाते थे। वो सावन के झूले, वो मकई के फूले, वो आला के गाने, वो ढोला के तराने। लोक गायन शैली में 2 विधाएं हमारे इस ब्रज क्षेत्र में बहुत प्रमुख थी, ढोला, आला गायन और ढोला गायन। हाँ बहुत। और हमारे गांवों में जैसे ही सावन का महीना होता था तो चौपालों पे, चबूतरों पे खाट बिछ जाया करते थे। खाटों पे लोग बाग बैठते थे और उस समय ध्वनि विस्तारक यंत्रों का ज्यादा प्रचार प्रसार नहीं था, तो ढोला गायक जो होता था उसकी आवाज बहुत बुलंद, केवल उसके पास एक ढोलक वाला होता था, गायन होता सारंगी जैसी होती थी। सारंगी और ढोलक। मुझे कुछ पंक्ति आज भी याद है उस गायन की। वो ढोला का बड़े तेज आवाज में गाया था। जे गई आंधी, वो गई बांधी, बांधी बाइसिकल है जाए, बांधी बाइसिकल है जाए, बांधी बाइसिकल हो जाए। क्योंकि उस समय सबसे तेज चलने वाला वाहन साइकिल था। लोक गायन से हमारे यहाँ टूंडला के एक विधायक थे शिवचरण लाल मानव, और वो केवल जो है ढोला गा गा करके ही अपना प्रचार किया। वो इसी पे विधायक हो गए। विधायक हो MP गए। था, MP। नहीं MP भी एक बार हुए विधायक। तो उस समय की आप कविता पूरी करो। तो वो सावन के झूले, वो मकई के फूले, वो ढोला के गाने, वो आला के तराने, पावस की ऋतु में प्रेम की पैगें लड़ाना, बहुत याद आता है वो बचपन सुहाना, वो बचपन सुहाना, वो बचपन। बहुत सुंदर। बहुत सुंदर। चलिए साहब, आपने